रात के 3 बज चुके हैं। ना नींद आ रही, ना पूरी तरह से आँख खुल रही। कभी सर्दी लग रही है तो कभी गर्मी। गर्मी लगती है तो पाँव कंबल से बाहर निकाल लेता हूँ। आज जो दिन गया, पूरा दिन पेट में दर्द रहा। अभी भी पेट में दर्द है। क्या करूं? इसका कोई समाधान नहीं लगता। बस एक जहम में दिमाग में ये चलता रहता है, कब तक ये सांसें हैं, कब तक चलेंगी, कब तक नहीं चलेंगी। इससे अच्छा है, क्योंकि सहनशीलता बिल्कुल खत्म हो चुकी है। कुछ सहन नहीं हो पा रहा। क्या करूं? बस भगवान से दुआ करता हूँ, या तो बिल्कुल सही कर दे, या फिर प्राणों को ले चल। शायद दूसरा जन्म होगा, उसको जीने की कोशिश करूंगा। हे भगवान, उठा ले। अब कुछ सहन नहीं होता। मेरे लिए दुआएं करें दोस्तों, या तो प्राण ले ले, या जीने के लिए बिल्कुल सही कर दे। बस आप लोगों के लिए ही जिंदा हूँ।